पीछे हो जाइए, कैमरा आप लोगों का छूट जाएगा, पीछे हो जाइए, पीछे। चलिए आज ये ध्वस्तीकरण की कार्रवाई नई सड़क से प्रारंभ की गई है, जिसमें शुरुआत में मैनुअली कार्रवाई की गई। जब फिजिबिलिटी हुई तो जेसीबी का भी प्रयोग किया गया और सुरक्षा के दृष्टिगत पर्याप्त फोर्स लगाई गई है, पैरामिलिट्री फोर्स, पीएसी और सिविल फोर्स। इसके साथ साथ में ड्रोन से भी एरियल सर्विलांस किया जा रहा है, क्योंकि ये मेन सड़क है, लोगों का आवागमन और गाड़ियों का भी मूवमेंट काफ़ी है। तो ट्रैफिक को रेगुलेट करने के लिए ट्रैफिक पुलिस भी लगाई गई है, बैरिकेडिंग की गई है, ताकि लोगों को डाइवर्जन किया जा सके, लोगों का मूवमेंट भी बना रहे, ट्रैफिक का प्रेशर भी ना रहे और ध्वस्तीकरण की कार्रवाई भी चलती रहे। जिस तरीके से विरोध स्टार्टिंग में देखने को मिल रहा था, क्या बुलडोजर की कार्रवाई होने के बाद भी विरोध दिखाई दे रहा है? आज जो कार्रवाई शुरुआत हुई है वो स्वयं भवन स्वामी के द्वारा की गई है। भवन स्वामी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई, इसके बाद प्रशासन के द्वारा ध्वस्तीकरण की कार्रवाई की गई। सुरक्षा के सभी उपाय किए गए हैं, ड्रोन से भी एरियल सर्विलांस किया जा रहा है, पैरामिलिट्री, पीएसी और सिविल फोर्स के साथ साथ ट्रैफिक पुलिस, सभी उपाय किए गए हैं। ये अब तक कितने मकानों की कार्रवाई हुई है? आज ये पहला मकान था जिसपे जेसीबी से कार्रवाई हुई है। आगे भी जैसे जैसे स्कोप बढ़ेगा मकान की हाइट और रास्ता, तो उस पर भी जेसीबी का यूज किया जाएगा।